तो गाइज मॉर्निंग का टाइम है और बाइक को पहले स्टार्ट करके बताता हूँ मैं आपको। कोल्ड स्टार्ट में कितनी क्या आवाज़ आती है, वो सही है या फिर गलत है वो देखना है, क्योंकि सुबह पहले का टाइम है। ये लो, एक बार में स्टार्ट नहीं हुई। ये देखो अब स्टार्ट हो चुकी है और आवाज़ सुनो आप। तो आई थिंक ये आवाज़ सही है या गलत है। आपकी बाइक में भी इतनी आवाज़ आती है तो मेरे को कमेंट करके ज़रूर बताएं, या फिर कोई हेड की प्रॉब्लम हो चुकी है। तो आई थिंक मेरे को सही लग रही है, तो जल्दी से कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपकी बाइक में भी यही आवाज़ आ रही है या फिर सही है या गलत है।